हाय वेलकम बैक टू एक्सोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज़ निशान। मेरे पास अमृतसर पंजाब से काफ़ी अच्छे क्वालिटी में हेल्दी क्वालिटी में 40 डेज़ का फीमेल फ्रेंड्स मैस्टिफ की पपी का वीडियो आया है, जो कि बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का है, हेल्दी क्वालिटी का है। और देख सकते हैं हैवी साइज़ का हैवी बोन का पपी है और बड़े साइज़ का पपी। और सो फ्रेंड्स मैस्टिफ काफ़ी अच्छा ब्रीड होता है, काफ़ी इंटेलिजेंट ब्रीड होता है, काफ़ी लार्ज साइज़ का ब्रीड होता है और बहुत ही बहुत ही हैवी डॉग होता है, जिसको कटिंग पर्पज़ के लिए काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और बड़ा होने के बाद ये मॉन्स्टर लुक लाइक एक डॉग बनता है। सो इफ़ एनीबडी रिक्वायर दिस काइंड ऑफ डॉग और दिस काइंड ऑफ पपी, देन सेलर्स नंबर इज ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके और बाकी डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। काफ़ी रिजनेबल प्राइस में ये आपको मिल जाएगा।